थोड़ा सब्र करो, लौट जाऊंगा मैं भी घर। बेजार हो गए हो मुझसे तुम, तुम्हारी हरकतों से ये लगता है। नहीं होगी कोई शिकायत, न तुमसे कोई सवाल करेगा। रहना खुश जिंदगी में, न तुमसे कोई बेवजह लड़ेगा। पर हाँ, एक बात जरूर कहूंगा, एक दिन आएगा ऐसा जब शामों सुबह तुम फरियाद करोगे, गुजरोगे मेरी राह से